नमस्कार दोस्तों, राजस्थान जीके स्टोर में आपका स्वागत है। और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं उत्तर पश्चिम रेलवे वैकेंसी के बारे में, जिसमें 5000 वैकेंसी जल्दी ही आने वाली है। और सबसे महत्वपूर्ण बात यही है कि वो इसी वित्तीय वर्ष में ये वैकेंसी आने वाली है, तो तैयारी में लग जाओ यार, टाइम बहुत कम है। और इस वैकेंसी के आने की खुशी में आप अगर वीडियो को लाइक करना भूल गए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए। और आगे चलते हैं हम जहाँ से मुझे ये न्यूज़ मिली है। सबसे पहले आपको उस न्यूज़ के बारे में बताते हैं। उत्तर पश्चिम रेलवे भरेंगे रेल सुरक्षा पद, मिलेगी 5000 को नौकरी। और जो ये न्यूज़ आज के पेपर में आई है उसमें साफ साफ यही लिखा है कि ये वैकेंसी है वो इसी वित्तीय वर्ष में भरी जाएगी। तो आप देखते हैं आगे न्यूज़ में। उत्तर पश्चिम रेलवे में सुरक्षा पदों को भरने के लिए जल्द ही 5000 की नई भर्ती की जाएगी। भर्ती इसी वर्ष में होगी। विभागों की मंगलवार को समीक्षा के बाद महाप्रबंधक टीपी सिंह ने यह जानकारी दी। उन्होंने बताया कि सभी जोन में जीएम की नियुक्ति अधिकारियों की काबिलियत के अनुसार की गई है। सिंह ने बताया कि रेलवे आपदा प्रबंधन में जुटा हुआ है ताकि कहीं भी दुर्घटना न हो। ट्रॉली के साथ ही पेट्रोलिंग करने वालों को भी जीपीएस से लैस किया जा रहा है। बैठक में जीएम ने सभी अधिकारियों को डायरी बंटवाई, जिसमें आविष्कारों के नायकों, महान वैज्ञानिकों के साथ ही पूर्व राष्ट्रपति अब्दुल कलाम की फ़ोटो सबसे ऊपर है। और इस प्रकार से बाकी फिर ये जो भी डिपार्टमेंट की इनकी जो मीटिंग हुई थी वो सब जानकारी इस न्यूज़ में दी गई है। हमारे लिए काम की इतनी सी ही न्यूज़ है कि 5000 की वैकेंसी है वो जल्दी आने वाली है और वो इसी वित्तीय वर्ष में आने वाली है, जैसा कि न्यूज़ में बताया है। और रेलवे की न्यूज़ लगभग डेली न्यूज़पेपर में कहीं ना कहीं इससे संबंधित न्यूज़ डेली आ रही है, तो वैकेंसी आने के चांसेस हैं। और इस न्यूज़पेपर में ये भी बताया कि हज़ारों जान बचाने वालों को नवाजा गया है, उनको पुरस्कृत किया गया है जिन्होंने इस क्षेत्र में अपना योगदान दिया है। तो मेरा यही कहना है कि जो भी रेलवे की एग्ज़ाम की तैयारी करना चाहते हैं वो अभी से स्टार्ट करें तैयारी, ताकि फिर जैसे जो उनको पर्याप्त समय मिल सके एग्ज़ाम की प्रिपरेशन के लिए। और वैकेंसी इसी वित्तीय वर्ष में पूरी हो जाएगी, जैसा कि न्यूज़ में भी बताया है। और इससे संबंधित 2 से 3 वीडियो मैंने पहले भी अपलोड किए हैं, वो भी आप देख सकते हैं। हमारे जो चैनल है राजस्थान जीके स्टोर में, आप उसको विज़िट करिए, जिसमें उसमें मैंने 2-3 वीडियो पहले अपलोड किए थे रेलवे वैकेंसीज़ के बारे में। यहाँ से आप देख सकते हैं। रेलवे में 1 लाख पदों पर भर्ती को हरी झंडी, ग्रुप सी और ग्रुप डी के पदों को भरा जाएगा। यहाँ से इससे पहले भी एक रेलवे नौकरी भंडारा उत्तर पश्चिम रेलवे में। तो मैं यही कहना चाहता हूँ आपसे कि ये वैकेंसी जल्दी आने वाली है, क्योंकि इससे संबंधित जो न्यूज़ है वो कहीं ना कहीं डेली न्यूज़पेपर में ज़रूर आ रही है। तो आप इस वैकेंसी की आप तैयारी स्टार्ट कर दें, क्योंकि वैकेंसी कंफर्म है आने वाली है। थैंक यू, धन्यवाद।